So now we are already aware that there are two types of external hardware interrupts, right? These interrupts are called as INT0 and INT1, fine? And we are also aware that these external interrupts are generated by the external circuitry. And when these interrupts are generated, that means there are two pins for 8051, INT0 pin and INT1 pin. And you know that the external circuitry which generates interrupt is connected to these two pins. Yesterday we have seen the diagram as well. You know? Yes. So interrupt generate karta hai, matlab kya karta hai? I showed you the signal, the way interrupt is generated. So INT0 bar or INT1 bar, there is a bar. That means there is a line which you horizontal line which you show above that. It's called as bar. That means when the low level signal is generated on that particular pin, the 8051 considers it as an interrupt. Okay? Now these interrupts are of two types. External hardware interrupts can be of two types. That is level triggered and edge triggered. They are categorized as two types. The external hardware interrupts could be level triggered or edge triggered. First of all, how interrupts are classified, I told you, depending upon the source. Depending on the source, interrupts are classified as either internal interrupt or external interrupt. So now I am specifically talking about external interrupt. So external interrupts are further divided into two types. It could be edge triggered or level triggered. Okay? Now remember, these external interrupts are hardware interrupts. Again, the interrupts could be hardware and software. Like the interrupts could be internal and external, interrupts also could be software and hardware, right? So I am talking about hardware interrupts because these are external hardware interrupts. We call them as external hardware interrupts. So these external hardware interrupts can be again of two types, level triggered interrupt or edge triggered interrupt. That means you can configure these interrupts as a level trigger or edge trigger depending on the signal conditioning circuit that you are using. मतलब जो आप सर्किट यूज करने वाले हो इंटरप्ट जनरेट करने के लिए सिग्नल जनरेट करने के लिए जो लो लेवल मैंने बोला था ऐसे मैंने ड्रॉ करके निकाला लास्ट टाइम इस टाइप का सिग्नल हो गया है ना यू कैन सी दिस हाई लेवल फॉलिंग एंड रिमेनिंग लो फॉर सम टाइम एंड देन अगेन गोइंग अप So this kind of signal that is generated and given to INT0 pin or INT1 pin of 8051, then that is considered as an interrupt. Now the same thing, now this triggering, as far as triggering is concerned, triggering matlab kya hai ki wo interrupt jo signal aayega wo do pin pe wo valid signal hai ki nahi wo kaise decide karega 8051. So that is for that purpose you are configuring that interrupt as either a level trigger interrupt or edge triggered interrupt. Edge triggered matlab kya? So ye jo falling edge hai, matlab that will matter. Falling edge of the signal will matter. Okay? Level doesn't matter, but falling edge will matter. So when you want microcontroller to recognize the interrupt with respect to the falling edge of the signal, then it is a edge triggered signal. And level triggered signal matlab, what will matter? The length for which this signal is held at low level, that will matter. Jo aap input signal de rahe ho INT0 or INT1 ko, wo input signal as a interrupt karke kab consider hoga? Agar aapne edge trigger kiya ho, तो ये एज मैटर करेगी अगर लेवल ट्रिगर किया हो तो लेवल मैटर करेगी एज और लेवल समझ में आ रहा है ना लेवल हाई और लो एज मतलब फॉलिंग एज एंड राइजिंग एज फॉर द सिग्नल है ना तो एज ट्रिगर मतलब ये मैटर करेगा फॉलिंग एज मैटर करेगा उससे कोई लेना देना नहीं रहेगा कितनी देर तक वगैरह ऑब्वियसली देयर विल बी सम लिमिट टू इट तुरंत आप हाई नहीं कर सकते यू विल सी दैट एग्जैक्ट डिफरेंस क्या है और फिर आपका आएगा लेवल ट्रिगर तो नाउ वी विल सी हाउ एग्जैक्टली यू कैन कॉन्फिगर इंटरप्ट एज अ लेवल ट्रिगर और एज ट्रिगर ठीक है तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा एक एसएफआर है टीकॉन
timer control resistor, TCON. Now TCON resistor is ideally used in timer control, but the half the part of the TCON is also used for interrupts. ये जो ये part है, low byte, low nibble. ये चार बिट्स इंटरप्ट के लिए यूज होते हैं और ये चार बिट्स जो है वो टाइमर के लिए यूज होते हैं. टाइमर अभी तक हमने सीखा नहीं है, बट यू हैव ऑलरेडी प्रोग्रामड आई सपोज, राइट? सो हाउ टू स्टार्ट द टाइमर, यू हैव टू मेक दिस बिट 1 दैट यू आर ऑलरेडी अवेयर इन द प्रैक्टिकल. TR 0 बिट 1 किया तो टाइमर 0 स्टार्ट होता है एंड TR 1 बिट 1 किया तो टाइमर 1 स्टार्ट होता है, दैट यू ऑलरेडी अवेयर. सो आई एम नॉट राइट नाउ आई एम नॉट गोइंग इनटू इट. वी आर जस्ट गोइंग टू फोकस ऑन दिस फोर बिट्स which I am going to program in order to configure interrupt as either level triggered or edge triggered. तो उसमें से ये दो bit पे focus करो, IT0 and IT1. ये दो bits responsible है to configure interrupt as a level trigger or edge trigger. अगर आपने ये bit को बंद रखा, ध्यान से सुनो, अगर आपने ये बिट को बंद रखा तो जो इंटरप्ट है वो फॉलिंग एज पे ट्रिगर होगी, इनपुट सिग्नल के फॉलिंग एज पे ट्रिगर होगी. तो यहां पे इस डायग्राम में वही दिखाया है. सपोज INT0 इंटरप्ट है जो पिन 3.2 को आती है, ठीक है, और आपने ये बिट को, ये बिट मतलब कौन सा बिट है, ये इधर उसने नहीं दिखाया, IT1, ये जो बिट है वो IT1, ये 0 और 1 कंडीशन है वो IT1 के कंडीशन पे डिपेंड होता है. देखो IT1 इधर दिखा है उसने, उस डायग्राम में था ना, सुन IT1, तो IT1 बिट कहां से आ गया, TCON से आ गया. ये बिट बिट नंबर TCON 0 और TCON 2, ये दो बिट्स आप कॉन्फिगर करोगे. ये बिट है INT0 के लिए और ये बिट है INT1 के लिए. तो INT1 यहाँ पे दिखाया है डायग्राम में, INT0 है तो INT0 लिखना है INT0 के लिए. तो IT बिट अगर आप 1 रखोगे तो एज ट्रिगर में कॉन्फिगर होगा, तो एज ट्रिगर में सिंबल दिखाया है एज ट्रिगर का, ठीक है. अगर 0 रखोगे तो लेवल ट्रिगर, ओके, सो दैट इज शोन विद द सिंबल ऑफ नॉट, नॉट एट ऑल, नॉट, यस. सो दैट्स अ पर्पस, तो हम वहां भी नहीं जाएंगे, बट रिमेंबर अगर आपने 0 रखा तो लेवल ट्रिगर, 1 रखा तो एज ट्रिगर, ठीक है. तो आपने एज ट्रिगर कर लिया, जब आप एज ट्रिगर करते हो तो और एक बिट पिक्चर में आता है उसी रेजिस्टर का, ऐसे फर्क है, मतलब TCON रजिस्टर का और एक बिट पिक्चर में आता है IE0. तो IE0 इज अ मेजर, ये बिट का काम क्या है, ये बिट है स्टेटस बिट. स्टेटस बिट मतलब जब एज ट्रिगर्ड सिग्नल आ जाता है, जब ट्रिगर्ड सिग्नल आ जाता है, इंटरप्ट आ जाती है, ठीक है, तो जब इंटरप्ट सर्विस करने लगती है, मतलब ISR रहता है, ISR का फुल फॉर्म क्या है, इंटरप्ट सर्विस रूटीन, एंड वी हैव ऑलरेडी सीन दैट व्हेनेवर देयर इज अ इंटरप्ट माइक्रोकंट्रोलर स्टॉप्स एग्जीक्यूटिंग इट्स मेन प्रोग्राम एंड जंप्स टू ISR. तो जब माइक्रोकंट्रोलर ISR पे जंप करता है तब ये 1 हो जाता है, समझ गए, तो ये 1 हो जाता है, ये बिट अपने आप 1 होगा, ठीक है. दैट इज अ इंडिकेशन दैट यस इंटरप्ट इज बीइंग सर्विस्ड, इंटरप्ट इज बीइंग सर्विस्ड. तो दैट इज इंटरप्ट इन सर्विस स्टेटस फ्लैग इसको बोलते हैं. देखो यहां पे IE0, so this is external interrupt 0 edge flag set to 1 when high to low edge signal is received
and clear when processes vectors to interrupt service routine at the address 00 dot related to time operations. That's what I'm saying. वो one होके zero होता है. One कब होता है? Interrupt आती है तब one होता है. और जब ISR जाके वो execute हो जाता है ISR तो वो zero हो जाता है. तो it toggles. Okay? Question in the examination. Draw format of TCON and explain function of each bit. तो उसमें से चार bit हमने use किए हैं interrupt के लिए. और the question could be like this. What is the role of TCON resistor in interrupt programming? ऐसे भी question पूछा जाएगा. What is the role of TCON resistor in interrupt programming? Question could be like this also. तो आपको ये चार bits समझाने पड़ेंगे TCON के. और how external? What is or explain what is level triggered interrupt and edge trigger interrupt. So you have to draw these diagrams and explain how you can, what is level triggered and what is edge triggered, and how you can configure level triggered and edge triggered. Look at these two waveforms. I told you that the interrupt can be configured as an edge trigger or level trigger. So ye jo waveform hai, that is a qualifying condition for a signal to be recognized as level trigger. और ये जो waveform है वो waveform आपको edge triggered interrupt करके जब आप configure करते हो तो उस पीक पे आने वाला सिग्नल ऐसे होना चाहिए. ठीक है, 8051 के दो पीन्स है, INT0 and INT1. इसको आप सर्किट कनेक्ट कर दो. ये सर्किट इस ये इस टाइप का या इस टाइप का सिग्नल जनरेट करेगा. अगर आपका सिग्नल कंडीशनिंग जो सर्किट है जो इंटरप्ट जनरेट कर रहा है, अगर आप लेवल ट्रिगर्ड कर रहे हो तो इस टाइप का सिग्नल उसमें जनरेट करना चाहिए, तो ही माइक्रोकंट्रोलर उसको लेवल ट्रिगर्ड इंटरप्ट करके आइडेंटिफाई करेगा. या फिर अगर आप एज ट्रिगर्ड इंटरप्ट करके कॉन्फिगर किया आपने प्रोग्रामिंग में, तो ये सर्किट ने इस तरह का सिग्नल जनरेट करना चाहिए, तो ही वो उसको एज ट्रिगर्ड करके एक्सेप्ट करेगा. अब ये तरह का मतलब क्या है, यहां पे देखो, ऑन टाइम जो है वो है वन मशीन साइकिल. अब जब लो सिग्नल आएगा तो वो लो सिग्नल मिनिमम चार मशीन साइकिल तक लो रहना चाहिए. सपोज आप 555 टाइमर यूज कर रहे इन मोनोस्टेबल मोड, तो जब वो लो हो जाएगा ना तो चार मशीन साइकिल्स मतलब 1 × 4 × 1.085 उतना मशीन साइकिल हमने लास्ट टाइम देखा था. 1 मशीन साइकिल इज इक्वल टू 1.085 माइक्रोसेकंड्स. कैलकुलेशन मैंने बोला था क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड रहता है. क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी है 11.0592 मेगाहर्ट्ज़. तो 1 अपॉन दैट इज योर 1 टी स्टेट सच 12 टी स्टेट्स मतलब 1 मशीन साइकिल. तो आपका कैलकुलेशन आता है 1.085 माइक्रोसेकंड. तो चार मशीन साइकल्स तक वो सिग्नल लो रहना चाहिए फिर वो हाई रहना चाहिए. ये हो गया लेवल ट्रिगर. और एज ट्रिगर के लिए एज मैटर करता है, लेवल नहीं मैटर करती है. तो एज मतलब वन मशीन साइकिल हाई रखो, वन मशीन साइकिल लो रखो, तो एज जो अपनी है वो एज मैटर करेगी. फॉलिंग एज पे ट्रिगर होगा, इंटरप्ट ट्रिगर हुआ, मतलब जो माइक्रोकंट्रोलर है वो आईएसआर में जाएगा. और आईएसआर में जब तक वो आईएसआर में है इन सर्विस फ्लैग जो है वो बंद रहेगा. रिटर्न आने के बाद इन सर्विस फ्लैग, ठीक है. तो जब कभी जरूरत पड़ती है कि इंटरप्ट आया है कि नहीं आया और उसको आईएसआर सर्विस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वो स्टेटस फ्लैग यूज होता है, I0 और I1 फ्लैग यूज होता है. तो जब क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि लेवल ट्रिगर इंटरप्ट और एज ट्रिगर इंटरप्ट आप एक्सप्लेन करो, तो आप ये डायग्राम ड्रॉ करोगे, ठीक है, और फिर
ये भी डायग्राम मतलब वेब फॉर्म पे ड्रॉ करके बताओगे कि एज ट्रिगर के लिए क्या कंडीशन है और लेवल ट्रिगर के लिए क्या कंडीशन है एज फार एज इनपुट ट्रिगर सिग्नल इज कंसर्न, ठीक है। और फिर ये भी एक्सप्लेन करोगे कि कैसे कॉन्फिगर करना है, मतलब टीकॉन के चार बिट्स जो है उसमें से IT1 और IT0 ये दो जो बिट्स है वो 1 करने से एज ट्रिगर बनता है, 0 करने से लेवल ट्रिगर बनता है, वो भी आप लिखोगे। और जस्ट टू रिमेंबर, 1 मतलब एज, तो 1 करने से एज ट्रिगर बनता है, जस्ट टू रिमेंबर, ये तो बाद में कंफ्यूजन हो जाता है, 0 मतलब लेवल या 1 मतलब लेवल, तो 1 मतलब एज सीधा, तो एज ट्रिगर, ठीक है।